हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? अगर आप भी रहते हैं सर्दी जुकाम से परेशान, तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं हूं डॉक्टर कुलदीप कुमार और मैं आज आप सभी के लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही अच्छा टिप्स, जिसको आप अपने दिनचर्या में अपना करके सर्दी जुकाम से राहत पा सकते हैं। दोस्तों, एक गिलास दूध लें, उसमें 5 दाना खजूर डालें और 5 दाना काली मिर्च डालें और 1 दाना छोटी इलायची डालें। अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद में उसे अच्छी तरह से उबाल लें। उबालने के बाद में रात में सोते समय गाय का 1 चम्मच घी लें, उसमें मिक्स करें। मिक्स करने के बाद पी लें। ऐसा 3-4 दिन तक करने पे आपको सर्दी जुकाम से राहत मिलेगी। दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।